धान की मड़ाई चालू हो गया, देखो भाई गांव में कैसे धान की मड़ाई होती है। ये पुआल इधर से निकल रहा है, सामने से ये धान वाला डालते लोग और पीछे से पुआल निकलता है और अनाज इसके नीचे निकलता है। इधर इधर देखो, ये देखो नीचे ये यहाँ देखो धान बाहर आ रहा है और वहाँ से ऊपर से ये ढांट डालते लोग और पीछे से पुआल निकलता है।